दोस्तों, आपने भी सुना होगा ना, किचन का नया सुपरस्टार आ गया है, चिमिचुर्री। चलो इसे झटपट बनाते हैं। सबसे पहले ताजा धनिया और हरा मिर्च लो, इन्हें मोटा मोटा काट कर ब्लेंडर में डाल दो। अब इसमें 4 लहसुन की कलियां भी डालो और मजे के लिए 1-2 लाल मिर्च भी। अब थोड़ा सा रेड वाइन विनेगर डालो, फिर एक नींबू का रस निचोड़ लो, ऊपर से ढेर सारा ऑलिव ऑयल डाल दो और हाँ, नमक मिर्च डालना मत भूलना। अब इसे अच्छे से ब्लेंड कर लो और हो गई तैयार आपकी चटपटी जेस्टी चिमिचुर्री सॉस। किसी भी डिश का मजा दोगुना कर देगी। इसे ग्रिल्ड वेजीज, स्टेक के साथ ट्राई करो या मैरिनेट के तौर पर भी मजे लो और कुकिंग करते रहो।